गौर कर रहे थे और तीन बातें हमने देखी और वो ये थी कि जिंदा उम्मीद जो हमारे पास है, जिंदा कलाम जिसके वसीला से हम नए सिरे से पैदा हुए हैं, और जिंदा पत्थर कि हम जिंदा पत्थर के करीब आकर खुद भी जिंदा पत्थर बन चुके हैं। और आइए आज हम खुदा के कलाम का हवाला पढ़ें, पहला पत्रस दूसरा बाब 9वीं आयत से। जब हम जिंदा पत्थरों से घर बन गए हैं, रूहानी घर बन गए हैं, और पत्रस कहता है कि अब हम कहनों का मुकद्दस फिरका बन गए हैं, और हम इस घर में रूहानी कुर्बानियां चढ़ाएं। घर भी रूहानी है, कुर्बानियां भी रूहानी हैं। और 9वीं आयत से हम पढ़ेंगे, लिखा है, लेकिन तुम एक बरगुजीदा नस्ल, शाही कहनों का फिरका, मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है। पहले तुम कोई उम्मत ना थी, मगर अब खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी, मगर अब तुम पर रहमत हुई। ए प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेशी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो, ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं, तुम्हारे नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुलाहजा के दिन खुदा की तमजीद करें। आज हम गौर करेंगे कि मुसाफिर जो है उनकी जिंदगी में तीन बातें नुमायां होती हैं, बुनियादी होती हैं और अहम होती हैं, और वो तीन बातें हैं कि दे लिव इन टेंट्स, वो खेमों में रहते हैं, टेंट्स नंबर वन, और वो जहां जाते हैं दे बिल्ड आल्टर्स, वो मस्बे बनाते हैं, ये दूसरी बात मस्बे। तीसरी बात, उनके पास सिर्फ एक बात सर्टनली होती है और वो प्रॉमिस ऑफ गॉड, खुदा का वादा। ये तीन बातें मुसाफिर की अलामतें, और मसीही मुसाफिर टेंट्स, आल्टर्स एंड प्रॉमिस। और हमने पढ़ा इब्रानियों के खत में से पहले दिन, और बड़ी एक अजीब बात हमने एक बहुत बड़े मुसाफिर अब्राहम के बारे, उसकी औलाद के बारे, सब मुसाफिरों के बारे, उनके बारे में हमने पढ़ा 9वीं आयत इब्रानियों का खत 11वां बाब उसकी 9वीं आयत के, ईमान ही से उसने मुल्के मौत में इस तरह
مسافرانہ طور پر بودباش کی کہ گویا غیر ملک ہے, اور اسحاق اور یعقوب سمیت یعنی ان کے بچے بھی مسافروں کی اولاد بھی غلام میں شریک اور خدا کی برکت میں شریک. اسحاق اور یعقوب سمیت جو اس کے ساتھ اسی وعدے کے وارث تھے, خیموں میں سکونت کی کیونکہ وہ اس پائیدار شہر کے شہر کا امیدوار تھا جس کا معمار اور بنانے والا خدا ہے. That was the promise. 13ویں آیت میں یہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزیں نہ پائی. Again promise. مگر دور ہی سے انہیں دیکھ کر خوش ہوئے اور اقرار کیا کہ ہم زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں. جو ایسی باتیں کہتے ہیں وہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہم اپنے وطن کی تلاش میں ہیں, اور جس ملک سے وہ نکل آئے تھے ابراہام کی طرف اشارہ ہے, جو بڑا کمفرٹیبل تھا, ڈیولپ تھا, وہاں فیملی تھی, وہاں اس کو ساری اورینٹیشنز تھی, وہاں وہ پردیسی نہیں تھا, وہاں اس کو اجنبیت نہیں تھی. لیکن خدا کے بلاوے نے اس کو اس مانوسیت سے, اس اورینٹیشن سے اس کو رہا کر دیا تھا. اب وہ صرف کمفرٹیبل محسوس کرتا تھا خدا کے بلاوے میں, خدا کی حضوری میں, اور اس جگہ پر نیچرل فیملی میں, اپنے لوگوں میں وہ خود کو اجنبی محسوس کرتا تھا. اب اس کا ایک ہی وطن تھا, اور وہ وہی وطن تھا جو خدا نے اس کو بخش دیا تھا. ہم اپنے وطن کی تلاش میں ہیں جس ملک سے وہ نکل آئے تھے, اگر اس کا خیال کرتے تو انہیں واپس جانے کا موقع تھا, مگر حقیقت میں وہ ایک بہتر یعنی آسمانی ملک کے مشتاق تھے. اسی لیے خدا ان سے یعنی ان کا خدا کہلانے سے شرمایا نہیں, چنانچہ اس نے ان کے لیے ایک شہر تیار کیا. اور مذہبوں کے لیے آئیے ہم حوالہ دیکھیں, پیدائش کی کتاب اس کا 12 باب, جب خدا نے ابراہام کو بلایا اس مسافرت کے لیے. 4 آیت میں لکھا ہے وہ چل پڑا, 5 آیت میں لکھا ہے وہ روانہ ہوا, 6 آیت میں لکھا ہے وہ گزرتا ہوا مقام سکم میں مورا کے بلوط تک پہنچا, اور پھر آپ 7 آیت کو دیکھیے, لکھا ہے تب خداوند نے ابراہام کو دکھائی دے کر کہا کہ یہی ملک میں تیری نسل کو دوں گا. اس نے وہاں خداوند کے لیے جو اسے دکھائی دیا تھا ایک قربان کا بنائی. That is the altar, مذبح, قربان گاہ. اور وہاں سے کوچ کر کے اس پہاڑ کی طرف جو بیتیل کے مشرق میں ہے, اور اپنا ڈیرا ایسے لگایا کہ بیتیل مغرب میں اور ائی مشرق میں پڑا, اور وہاں اس نے خداوند کے لیے ایک قربان گاہ بنائی. Again altar, مذبح, اور خداوند سے دعا کی. تو میرے عزیزو, خیمے کے بارے میں ہم دیکھتے رہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ خدا کے لوگ, انہیں یاد رہتا ہے ٹینٹس میں رہتے ہوئے کہ ہمارا ملک یہ نہیں ہے. وہ مکس اپ نہیں ہوتے, دنیا کے اندر مدغم نہیں ہوتے, دنیا ان کے اندر آتی نہیں ہے. وہ دنیا میں رہتے ہیں لیکن دنیا کے نہیں ہوتے, یعنی وہ پاک زندگی گزارتے ہیں. قلم دیکھتے رہے کہ پاک بنو جیسے تمہارا بلانے والا پاک ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہی لوگ جن کو خداوند نے بلایا وہ روحانی گھر بن گئے, اسپرچل ہاؤس.
उनकी एक ही तसल्ली है कि वो खुदावंद के लिए कुर्बानगाह बनाए, मस्बा बनाए, कि खुदावंद की हुजूरी में झुके, खुदावंद से फेलोशिप रखें, उसकी प्रस्तुति करें, कुर्बानियां चढ़ाएं, दुआएं करें, खुदा से रिफाकत रखें, क्योंकि उनकी उनका सोर्स तसल्ली का वो सिर्फ उनका खुदावंद खुदा है जिसने उनको बुला रखा है। और यहां पर हम पढ़ते हैं कि तुम एक बरगुजीदा नस्ल, शाही कायनों का फिरका, मुकद्दस कौम, ऐसी उम्मत जो खुदा की खास मलकियत है। और ये हवाला है खुरूज की किताब 19 बाब 4 और 5 आयत में, तकरीबन यही बातें खुदा ने बनी इसराइल को भी कही। वहां पर लिखा है, तुमने देखा कि मैंने मिस्रियों से क्या क्या किया, और तुमको गोया उकाब के परों पर बिठाकर अपने पास ले आया। सो अब अगर तुम मेरी बात मानो, मेरे अहद पर चलो, तो सब कौमों में से तुम ही मेरी खास मलकियत ठहरोगे, क्योंकि सारी जमीन मेरी है और तुम मेरे लिए काहिनों की एक ममलकत और एक मुकद्दस कौम होगे। इन्हीं बातों को तो बनी इसराइल को सुना देना। अब यही बरकत, इसकी मामूरी, इसकी भरपूरी, इसकी तकमील चर्च के लोगों के साथ। अब खुदा हमें वही टाइटल्स दे रहा है, वही बरकतें दे रहा है, वही ओहदे दे रहा है, और ये यीशु मसीह में जिसने हमें हाउस ऑफ द स्पिरिट बनाया है। और दुनिया पहले इसराइल के खिलाफ थी और आज भी है। इसी तरह तारीख बताती है दुनिया चर्च के खिलाफ है और आज भी है। लेकिन ये दोनों ही चीजें, इसराइल भी और यीशु मसीह की कलीसिया भी, दुनिया इसके खिलाफ लड़ती रहे, लेकिन खुदावन रबुल फाज यहोवा इन दोनों एंटिटीज के साथ है। और जब तक आसमान जमीन कायम है, चर्च भी कायम रहेगा, इसराइल भी कायम रहेगा, और खुदावन की हजूरी होते रहेगी। तुम शाही काहिनों का फिरका, काहिन क्या होता है? ग्रीक लफ्स हेरेथ्यूमा, प्लूरल है काहिन का। इसका मतलब है कि ऐसा शख्स जो खुदा की हजूरी की तरफ आता है, वो ड्रास नियर, जो करीब आ जाता है, उसको खुदावंद की हजूरी में एक्सेस, रसाई, उसके लिए प्रिविलेज होता है कि वो खुदा की हजूरी में आ सकता है, मुकर्रर किया गया है। और जो सरदार काहिन थे, साल में एक बार खैमा इज्तिमा में पाक तरीन मुकाम में आते थे, डायरेक्ट खुदा के साथ बातचीत करते थे, मुलाकात करते थे रबुल फाज के साथ। ये पुराने अहदनामे में था, वो इंतजार करते रहते थे। लेकिन न्यू टेस्टमेंट के अंदर आज हमारे लिए, जब खुदा का बेटा, खुदा का बर्रा यीशु मसीह स्लीप पर, उसने कहा तमाम हुआ, तो सुपर नेचुरल पावर से पाक त्रिन मुकाम और पाक मुकाम को सेपरेट करने वाला जो पर्दा था, इंतहाई भारी था, ऊपर से नीचे तक फट गया। इसका मतलब यह है कि अब रूह के काहिन, शाही काहिन, उनको साल भर इंतजार करने की जरूरत नहीं है। वो जब चाहे, जिस वक्त चाहे, रूह कुछ की कुदरत से मेरी हुजूरी में वो आ सकते हैं। वो शाही काहिन का कितना बड़ा प्रिविलेज खुदा के लोगों के पास है, कितनी बड़ी बरकत हमारे पास है। इसका मतलब है कि हम हमारे ट्रायल्स, हमारी मुसीबतें, हमारे दुख, हमारी बीमारियां, हमारी तकलीफ, हमारी गुर्बत, हमारी महरूमियां, चूंकि हम मुसाफिर हैं, कितनी भी बड़ी हो जाएं, लेकिन खुदावंद जो यहोवा यरी है, यहोवा शालूम है, यहोवा शामे है,
قدرت کا خدا ہے، ہم یسوع مسیح ناصری کے خون کی بدولت اس کی بنیاد پر روح کی رہنمائی میں اپنے یہوہ کی حضوری میں آ سکتے ہیں، اور وہاں ہمیں تسلی ملتی ہے کہ ہم خیموں میں عزت کے ساتھ رہ سکتے ہیں. یہ مسافر کی زندگی کا سیکرٹ ہے جو مسبح بناتا ہے، دعا میں رہتا ہے، پاک مکان میں، اور یہاں لفظ ہولی آف ہولیز ہے، پاک ترین مکان میں داخل ہونے کی دلیری ہے. یسو کے خون کے سبب سے ہمیں دلیری ہے، ہمارے پاس بروں اور بکروں کا خون نہیں، یسو ناصری کا بیش قیمت خون ہے، اس کے سبب سے ہمیں پاک ترین مکان میں آنے کی دلیری ہے. جو اس نے پردہ یعنی اپنے جسم میں سے ہو کر ہمارے واسطے مخصوص کی ہے، چونکہ ہمارا ایسا بڑا کاہن ہے جو خدا کے گھر کا مختار ہے، تو آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ اور دل کے الزام کو دور کرنے کے لیے دلوں پر چھینٹے لے کر، بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر خدا کے پاس چلے. Because we are priests. اور کاہن خدا کی حضوری میں اچھا لگتا ہے، وہ کسی اور جگہ اتنا اچھا نہیں لگتا جتنا خدا کے مسبح پر وہ جب جھکا ہو اور خدا کے ساتھ رفاقت رکھتا ہو، اور وہ خوبصورت لگتا ہے. وہاں پر اس کی ٹیوننگ ہوتی ہے، وہاں اس کو پٹرول ملتا ہے، وہاں اس کو سپلائی ملتی ہے، وہاں دنیا کا سامنا کرنے کے لیے اس کو طاقت ملتی ہے. شاہی کاہنوں کا فرقہ ونڈرفل، وہاں پر خروج کی کتاب میں شاہی کاہن نہیں لکھا، لیکن ہمیں شاہی کاہنوں کا فرقہ کہا گیا ہے. مقدس قوم، دیٹ از آور کیریکٹر، کہ وی آر ہولی پیپل، سیپریٹ، الگ، مختلف، جن کی ویلیوز مختلف، سٹینڈرڈز مختلف، وے آف لکنگ مختلف، جو دنیا کو مختلف دیکھتے، مختلف زبان بولتے، مختلف ڈریس کوڈ، مختلف لوگ، اجنبی لوگ، مقدس قوم، قدوس خدا، مقدس انجیل، مقدس بلاوا، مقدس کلیسیا، مقدسین ہم کہلاتے. ناپاکی، گندگی، گناہ، اس کا تو ذکر چرچ کے اندر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ہمارا خدا قدوس ہے، ہمارا خدا پاک ہے. شاہی کاہنوں کا فرقہ، مقدس قوم اور ایسی امت ہو جو خدا کی خاص ملکیت ہے. ملکیت کے لیے میں سٹڈی کر رہا تھا، اس کا مطلب ہے ویری سمپلی جیول، زیور، قیمتی چیز جس کو سیف میں رکھتے ہیں، ہمارے پاس ہو. ہم خدا کا زیور ہے، ہم خدا کی قیمتی پوزیشن ہے، ہم خداوند یسوع مسیح کی قیمتی چیز ہے، خدا کی خاص ملکیت ہے. اس کا سبب کیا ہے؟ مقصد یہ ہے تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو، سو دیٹ یو شو فورتھ ہز پرفیکشنز، ہز ایکسلنسیز، خدا کی روشنی، اس کا جلال، اس کا کردار، اس کی بزرگی، اس کی پاکیزگی. جب وہ مسافر کو ملے، گویا انہوں نے خدا کو مل لیا. ایسے بھی ہم کرسچنز کہلاتے ہیں، کرائسٹ اور کرسچن، کرسچن کا مطلب ہے لٹل کرائسٹ. اس کا مطلب یہ ہوا دی انوائنٹڈ ون، کرائسٹ کا مطلب ہے مسا کیا ہوا، انوائنٹڈ ون مسیحی کا مطلب ہے دی لٹل انوائنٹڈ ون، ایسا شخص جو چھوٹا مسیح ہے اور وہی مسا
जो यीशु मसीह पर था, मसीह ने अपना मसा अपने क्राइस्ट क्रिश्चियंस को भी दे रखा है। वही मसा, वही जिंदगी। मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं, जो जिंदगी दरख्त के अंदर वही जिंदगी डालियों के अंदर। कोई फर्क नहीं है, अंगूर का दरख्त किसी से भी तोड़ लीजिए, किसी शाप से, द सेम लाइफ। क्योंकि हम खुदा के गैर फानी दुख जिंदा कलाम से पैदा हो चुके हैं, इसलिए हम में वही जिंदगी है, ताकि तुम खुदा की खूबियां जाहिर करो। ये वो खुदा है जिसने तुम्हें तारीकी से अपने माजी को देखो, यू आर इन डार्कनेस, आप फियर में थे, आप इब्लीस के कब्जे में थे, आप जहन्नम में जा रहे थे, आप तारीकी में रह रहे थे, जहां पहचाना नहीं जाता, नो आइडेंटिफिकेशन, कोई पहचान नहीं थी हमारी, हम तारीकी में थे। उसने हमें अपनी, नॉट इन मैन्स लाइट, गॉड्स लाइट, अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है। नाउ वी कैन सी, तुम पर रहमत ना हुई थी, इसका मतलब है हम खुदा के गजब के नीचे थे, मगर अब तुम पर रहमत हुई, तुम कोई उम्मत नहीं थे, यू आर नो मोर पीपल, तुम्हारा वजूद ही नहीं था, तुम्हारी आइडेंटिटी नहीं थी, मगर अब तुम खुदा की उम्मत हो। तो मेरे अजीजों, बहुत हौसला अफजा बातें हैं और शुक्रगुजारी की बातें हैं। और फिर पत्रस रसूल हमें आगे ले जाता है, इसलिए प्यारो, नाउ यू आर पिलग्रिम्स, तुम मुसाफिर हो, तुम परदेशी हो, शायद बाहर से तुम अपने आप को खुदावंद के मस्बे पर पाक रखने के लिए झुके रहो, लेकिन तुम्हारे जिस्म के अंदर ख्वाहिशें हैं जो रूह से लड़ाई रखती हैं। रूह कुछ कहता है, जिस्म की ख्वाहिश कुछ कहती है, जिस्म और रूह की लड़ाई तुम्हारे अंदर है। तो तुम क्या करो, तुम रूह की मानो। इफिसियों का खत, पांचवा बाब, मुख्तसरन जा रहा हूं क्योंकि आई वॉन्ट टू फिनिश दिस लेटर इस सेशन के अंदर। पांचवा बाब निकालिएगा मेरे साथ, आई एम सॉरी, गलतियों का खत, पांचवा बाब, गलेशियंस चैप्टर 5, गलतियों का खत। हम गलतियों कहते रहे, शब्द नहीं है, गलतियों है। पांचवा बाब 16वीं आयत में लिखा है, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो, होली स्पिरिट इज इन यू, वो जिंदा है, वो तुम्हें तरगीब देता है, वो तुम्हें मोटिवेट करता है, वो ख्वाहिशें तुम्हारे अंदर पैदा करता है, उसके मुआफिक चलो, जो वो कहता है वो स्टेप लो। तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा नहीं करोगे। बड़े नौजवान हैं बेचारे, इस लड़ाई के अंदर रहते हैं जी, जिस्मानी ख्वाहिशात होते मेरे को गलबा नहीं पाया जाता। कोई नौजवान मुसाफिर भी हैं, वैसे तो बुढ़े भी इस जंग तो फारिग ने, इलाज ये है, अगर तुम रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा नहीं करोगे, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। ये है की टू होलीनेस, की पाकीज़गी की जिंदगी के लिए, भेद नौजवान तेरे लिए, रूहुल कुद्स जो तुझे कहता है उसके मुआफिक कदम उठा। पहला कदम मुश्किल होगा, दूसरा कदम तेरे लिए आसान हो जाए।
अगर तू पहला कदम नहीं उठा सकता, दूसरा कदम तेरे लिए मुश्किल हो जाए। अगर तू जिस्म की किसी ख्वाहिश में फंस गया है, तेरी मुसाफरत खतरे के अंदर है और तू पिछले वतन के अंदर जाने का सोच रहा है, जो तारीकी का है, खौफ का है, शामत का है, गुना का है, मिस्र है, अब्लीस की हुक्मरानी है वहां पर, तो रूह के मुआफिक कदम उठा। पहला कदम चाहे ये कितना भी मुश्किल क्यों ना हो, दूसरा कदम, तीसरा कदम रूह की रहनुमाई में तेरे लिए उठाना आसान हो जाएगा और तू जिस्म की ख्वाहिश पर गलत पाएगा। हालेलुया। और वो लोग जो तुम्हें बदकार जानते हैं, ये उनकी सोसाइटी थी, वो क्रिश्चियंस के बारे बड़ी गुफ्तगू किया करते थे कि ये बदकार हैं। एक तो वो शायरबानी किया करते थे क्रिश्चियंस को, वो कहते थे कि ये कैनिबाल्स हैं, ये आदमखोर हैं, ये कहते हैं ये किसी का खून पीते हैं, जिस्म खाते हैं, दे आर टेरेबल पीपल। ये एक दूसरे को बोसा देते लेते हैं, ये सेक्सुअल पार्टीज करते हैं, ये कैसर की प्रस्तुति नहीं करते, शहनशाह की, ये तो कहीं बागी लोग हैं, सर्कश लोग हैं, अच्छे शहरी नहीं है। पत्रस रसूल कहता है लेट देम से इट, दुनिया को बातें करने दो, तुम एक बात का ख्याल रखो, तुम्हारा किरदार ये साफ सुथरा होना चाहिए, पाक होना चाहिए। तुम उनके साथ नहीं लड़ सकते, लेट देम स्पीक। तुम अपनी जिंदगी को पाक रखो और जब तुम्हारा टाकरा होगा, लोग तुम्हारे बारे में बातें करते हैं, मुलायजा के दिन यही लिखा हुआ है, विजिटेशन जब होगी, वो कहेंगे कि असि इन्हों के बारे गल कर, ये तो बड़े अच्छे लोग, दे आर सो ब्यूटीफुल पीपल। उनका मुंह बंद हो जाएगा, वो तुम्हारे खुदा की तमजीद करेंगे, उनको करने दो। इसके बाद पत्रस रसूल का ध्यान चला जाता है 13वीं आयत से 17वीं आयत तक कि जो मुसाफिर है, क्रिश्चियन है, ही इज अ गुड सिटीजन ऑफ हिज ओन कंट्री। जिस मुल्क में हमें रखा गया है वो उस सोसाइटी का, उस मुल्क का, उसके आइन की पासदारी करता है, अच्छा शहरी होता है, बागी नहीं होता, चोर नहीं होता, लुटेरा नहीं होता, वो दयानदार होता है। कोई 20-25 साल पहले बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर, होटलों के अंदर, जब उन्होंने खजांची को रखना होता था ना, तो वो कहते थे किसी क्रिश्चियन को लगाओ जी। आजकल भी है, अखबार में एक दिन आर्टिकल भी आया था, एक क्रिश्चियन एयरपोर्ट पर काम कर रहा था, किसी का बटुआ गिर गया, उसमें बड़े पैसे थे, उसने संभाल कर रखे और जाकर इंतजामिया को दिए और कहा किसी मुसाफिर का बटुआ गिर गया। अगले दिन ये कॉलम आ गया जंग न्यूज़पेपर में, काश हमारे सारे मुल्क के लोग इस क्रिश्चियन की तरह हो जाए, अच्छे शहर। ये चैलेंज है मुसाफिर के लिए कि वो लोग जो हमारी बदगोई करते हैं लेकिन अंदर से उनका ज़मीर कहता है कि ये क्रिश्चियंस लोग, ये ऑनेस्ट हैं, दयानतदार हैं, पाक हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, काहिन हैं, अजनबी भी हैं, हमारी तरह के ही लगते हैं, बागी नहीं है। बादशाह की ताबेदारी करो, हाकमों के इंतजाम के नीचे रहो, अपने आप को खुदा के बंदे जानो, सबकी इज्जत करो, व्हाट अ क्रिश्चियन लाइफ, रिस्पेक्ट एवरीबॉडी, किसी को हकीर ना जाए, इसलिए कि हर एक इंसान खुदा की शमी पर पैदा किया गया है, खुदा की सूरत पर पैदा किया गया है, इसलिए हर एक शख्स कीमती है और हर एक शख्स की इज्जत करनी चाहिए, सबकी इज्जत करो, बरादरी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो, बादशाह की इज्जत करो। और इसके बाद 18वीं आयत से खत के आखिर तक, पहले तो पत्रस रसूल कहता है कि अगर तुम नौकर हो, स्लेव हो,
और रोमी सल्तनत के अंदर कोई तकरीबन 6 करोड़ गुलाम होते थे, 60 million slaves in the Roman Empire. तो बहुत से slaves वो निजात पा चुके थे, और slaves जो होते थे आइन के मुताबिक उनका कोई हक नहीं था, वो प्रॉपर्टी समझी जाती थी मालिक की, उसके कोई हकूक नहीं थे, उसको चीज समझा जाता था, शख्स नहीं समझा जाता था, उसकी अपनी कोई आजाद मर्जी नहीं होती थी, मालिक उसको मार भी सकते थे और वो केस उनके ऊपर नहीं बन सकता था. दैट वॉज द स्लेव. और कईयों को कोड़े भी लगते थे. तो पत्रस कहता है कि अगर तुम नौकर हो तो तुम क्या करो, बड़े खौफ से अपने मालिकों के ताबे रहो, न सिर्फ नेकों और हलीमों ही के. हाँ, बस ऑनर्स अच्छे होते थे बल्कि बदमिजाजों के भी. इतने भी किरदार की ताकत चाहिए, क्योंकि अगर कोई खुदा के ख्याल से बेइंसाफी के बायस दुख उठाकर तकलीफों की बर्दाश्त करे तो यह पसंदीदा है. इसलिए कि अगर तुमने गुनाह करके मुके खाए और सब्र किया तो कौन सा फख्र है. हां, अगर नेकी करके दुख पाते और सब्र करते हो तो ये खुदा के नजदीक पसंदीदा है और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो. ना उसने गुनाह किया, ना उसके मुंह से कोई मकर की बात निकली, ना वो गालियां खाकर गाली देता था, ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था. यहां पर पत्रस यीशु मसीह को बतौर सफरिंग सर्वेंट पेश कर रहा है, दुख उठाने वाला खादिम. और ये यशाया की किताब में देयर इज अ सॉन्ग ऑफ अ सफरिंग सर्वेंट, जिसका जिक्र यशाया 42 बाब में है. वहां लिखा है, देखो मेरा खादिम जिसको मैं संभालता हूं, मेरा बरगुजीदा जिससे मेरा दिल खुश, मैंने अपनी रूह उस पर डाली, वो कामों में अदालत जारी करेगा, वो न चिल्लाएगा न शोर करेगा, न बाजारों में उसकी आवाज सुनाई देगी. और ही विल बी हम्बल. और यशाया की किताब के अंदर सफरिंग सर्वेंट का सॉन्ग मौजूद है. 52 बाब के अंदर में भी हम 13वीं आयत में पढ़ते हैं, यशाया की किताब, देखो मेरा खादिम इकबाल मंद होगा, वो आला और बरतर और नहायत बुलंद होगा, जिस तरह बुतेरे तुझको देख कर दंग हो गए, उसका चेहरा हर एक बशर से जायद, उसका जिस्म बनी आदम से ज्यादा बिगड़ गया. 53 आयत में सफरिंग सर्वेंट का सॉन्ग जारी है, और वहां पर हम पढ़ते हैं, हमने उस पर सियासत की, उसने मार खाई, तभी उसने हमारे बोझ उठा लिए, वो सताया गया, उसने बर्दाश्त की, उसने मुंह ना खोला. यीशु मसीह सफरिंग क्रिश्चियंस के लिए सफरिंग जीसस क्राइस्ट पेश करता है. अगर तुम नौकर, अगर तुम गुलाम, अगर तुम एम्प्लॉयड, अगर तुम दफ्तर में काम करते हो, तुम्हारा बॉस बदमिजाज, सफरिंग सर्वेंट को याद करो, यीशु मसीह को याद करो, उसकी स्लीप को याद करो. उसने तुम्हें एक नमूना दिया है. और अगर तुम्हें कोड़े लगते हैं तो 25 आयत में लिखा है, 24 आयत में, उसके मार खाने से तुमने शिफा पाई. इन इंग्लिश इट इज रिटन, बाय हिज स्ट्राइप्स यू आर हील्ड. उसके कोड़ों से, यीशु मसीह के कोड़े. देखो, अगर तुम्हारे कोड़े लगते हैं, दुनिया तुम्हें कोड़े मारती है, उन कोड़ों से शिफा निकली है तुम्हें जो कोड़े मारे जा रहे हैं. अगर तुम अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के स्पर्द करते हो, तुम में से एक शिफा बहेगी. सफरिंग सर्वेंट से इनकरेजमेंट हासिल करो. 25 आयत में है, क्योंकि पहले तुम भेड़ों की तरह भटकते फिरते थे, यशाया 53 बाब की बात करता भी, मगर अब अपनी रूहों के गलाबान
यहां पर लफ्ज पोएमैन पास्टर है, और निगहबान यहां पर लफ्ज एपिस्कोपोस सुपरवाइजर ओवरसीयर, तुम उसके पास फिर आ गए हो। खुदावन तेरा पास्टर है, खुदावन तेरा ओवरसीयर है, खुदावन तुझे वाच करता है। सफरिंग सर्वेंट को याद रखो। और तीसरे बाब की पहली आयत में हमारी उर्दू ट्रांसलेशन शुरू होती है ए भीवियो। ग्रीक लफ्ज एक है जिसका तर्जमा उर्दू तर्जमे में रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, और वो शुरू होती है ग्रीक टेक्स्ट होमियोस, जिसका मतलब है लाइक वाइज। इसी तरह जिस तरह नौकर सफरिंग सर्वेंट को याद करके अपने मालिक की निजात और शिफा का सबब बन रहा है, इसी तरह बीवी अगर उसका शौहर बदमिजाज कलाम को नहीं मानता लेकिन वो क्रिश्चियन है, उसकी ताबेदारी के अंदर इतनी पावर है, इतनी कशिश है, इतना शोर है, उसका किरदार दैट विल स्पीक लाउडर टू हर हस्बैंड, कि वो उसके किरदार से मुतासिर होकर खुदा के कलाम की तरफ खींच जाए। एक्चुअली दिस इज द कॉन्टेक्स्ट। यहां भी सफरिंग सर्वेंट की स्पिरिट क्रिश्चियन वाइफ के अंदर अगर उसका शौहर कलाम को नहीं मानता तो पत्रस रसूल तालीम देता है कि योर आउटवर्ड ब्यूटी, तुम्हारा सर गूंदना, तुम्हारे सेवरात, तुम्हारी पोशाक, दैट विल नॉट अट्रैक्ट योर हस्बैंड मोर, लेकिन तुम्हारे अंदर की पाकीज़गी, अंदर की खूबसूरती, अंदर का मेकअप, अंदर की हलीमी, अंदर की जासबियत, अंदर की कशिश, ओ ये तेरी आउटर ब्यूटी से कहीं बड़ी है, और ये तेरे शौहर को खींच लेगी। यू आर अ क्रिश्चियन वाइफ, जिस सूरत हाल में तू है वहां पर दुख उठाने वाले मसीह को याद कर। यहां पर तो बड़ा वक्त लगाया जा सकता है लेकिन दिस इज द स्पिरिट। और सारा की मिसाल है कि वो अपने खामन को क्या कहा करती थी, खुदावन कहा करती थी, मच रिस्पेक्ट, और उसके हुक्म में रहती थी। अगर तुम भी ऐसा ही करो, और लिखा हुआ है इस टेक्स्ट के अंदर खुदा पर उम्मीद रखने वाली, वही फिर उम्मीद कलाम और जिंदा पत्थर। होप इज इन गॉड नॉट इन हस्बैंड। और फिर शौहरों को भी पत्रस रसूल इको ही आयत एडा कैप्सूल बड़ा ही वजन, औरत नू छे आयत, बंदे नू एको ही कैप्सूल, और वो क्या है भाई इकबाल कहते हैं बंदा इन्ने जोगा है। ये कैप्सूल क्या है, ए शहरो तुम भी बीवियों के साथ अकलमंदी से बसर करो। अकलमंदी का मतलब है कंसिडर हर दैट शी इज देयर, थिंक ऑफ हर। जब आप डिसीजंस लेते हैं, जब आप कोई कदम लेते हैं, जब आप फैमिली के अंदर कोई फैसला करते हैं, कंसिडर योर वाइफ। तेरा फैसला तेरी बीवी को किस तरह इंपैक्ट करेगा। बस बात बंदा बस अपने आप में राजी रखता है but he doesn't consider his wife। औरत को नासुक सर्फ जानकर उसकी इज्जत करो। संतरासी च ए गल करना मुश्किल सी, उदो मैनू कहंदे हुंदे सन ए बाहरों पढ़ आया सानू गोरियां दीआं गल्लां दसदा, साडे कोल नहीं है टोच मोच ए गल्लां। भाई शफी ये ठीक है ना, 83 याद है, उनकी जिंदगी में बड़ा तजर्बा है। चंगी तरह याद हुआ ये था कि इस उम्र में अपनी बीवी, वो भी बैठी हुई है, आओ बैठे लो,
लाल लाल मुसमिया पाई उरी लग गया। चलो हम अगली गल पब्लिक च नहीं दस दें। बीवी को नासुक सिर्फ जानकर उसकी इज्जत करो। वो कल्चर जो हमने सुना है, ओ बीवी पैर दी जुती पूरी आई है, इट इज नॉट इन द वर्ड ऑफ गॉड। ये कलाम का मुकाशफा नहीं है, ये हिंदुआना मुकाशफा है, झूठ गलत बुत प्रस्ती का मुकाशफा है। क्रिश्चियन पिलग्रिम्स आर डिफरेंट, उनकी फैमिली मुख्तलिफ। शोहरो अपनी बीवियों के साथ अकलमंदी से बसर करो और बीवी को नासुक सिर्फ जानकर उसकी इज्जत करो और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं। वी आर को हेयर, एक हो जाए वारिस, ताकि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाए। दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। फैमिली लाइफ का और प्रेयर का आपस में ताल्लुक है। बीवी के साथ रिश्ता, ताल्लुक, स्पिरिट, अगर वहां पर घुटन है, कशीदगी है, आप बोले ही नहीं, बड़े महीनों से, हफ्तों से, सालों से ऊपर ऊपर से बातें हो रही हैं, लेकिन अंदर से कड़वाहट है, घुटन है, माफ नहीं किया, गुस्सा है, तुम्हारी दुआएं रुक सकती हैं। खुदा से, जिंदा खुदा से तुम्हारा रिश्ता मुनकता हो सकता है। इसलिए अपनी फैमिली में भी सफरिंग सर्वेंट की स्पिरिट लाओ और फिर आके सब के सब यक दिल रहो, हमदर्द रहो, ब्रदर फ्रोतन बनो। ये सब सफरिंग सर्वेंट, यसाया की किताब में दुख उठाने वाला खादिम यीशु मसीह, उसकी स्लीप, उसके दुखों का पहलू, उसको याद रखो और यही स्पिरिट अपनी फैमिली के अंदर, अपने काम काज पर। और इसको पत्रस रसूल बयान करता है, देखिए 18वीं आयत में वो कहता है कि तुम्हारी उम्मीद की वजह कोई दरियाफ्त करे, तुमको दुख दे, वगैरह वगैरह। 17वीं आयत में, क्योंकि अगर खुदा की यही मर्जी हो कि तुम नेकी करने के सबब से दुख उठाओ, तो ये बदी करने के सबब से दुख उठाने से बेहतर है। इसलिए कि मसीह ने भी, यानी रास्तबास ने, ही वाज आल्सो राइचियस, उसने कोई गलती, कोई गुनाह नहीं किया, ना रास्तों के लिए गुनाह के बायस एक बार दुख उठाया, ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए। That is the purpose. हमारे दुखों, हमारी मुसीबतों का यह मकसद, उन्हें खुदा तक पहुंचाओ। जिस जगह पर तुम हो वही बन जाओ। तुम्हारा किरदार बोले क्रिश्चियन पिलग्रिम। और फिर यीशु मसीह की बाबत हम फिर पढ़ते हैं कि उसको मार भी दिया गया, लेकिन रूह में वो जिंदा होकर, यही सफरिंग्स जो हैं, यीशु मसीह ने ये मौका इस्तेमाल किया और नाफरमान कैदी रूहों के अंदर जाकर उसने डिक्लेयर किया कि आई एम अलाइव। और फिर हम पढ़ते हैं नूह का जिक्र है। इट्स अ डिफिकल्ट पैसेज, इसकी कई इंटरप्रिटेशंस हैं, लेकिन मेरा टाइम अप हो रहा है। कहना सिर्फ ये चाहता हूं कि यीशु मसीह ने दुख उठाया, लेकिन वो जी उठा। नाफरमान लोगों का इंसाफ हुआ, तुम्हारा भी इंसाफ होगा। और यीशु मसीह, लिखा है 22वीं आयत में, तीसरा बाब 22 आयत में, वो आसमान पर जाकर खुदा की दाहिनी तरफ बैठा है और फरिश्ते और इख्तियारात और कुदरतें उसके ताबे की गई हैं। एक दफा ये सफरिंग सर्वेंट, एक दफा ये दुख उठाने वाला था, जिस तरह तुम दुख उठा रहे हो। लेकिन अ टाइम केम जब वो सारी कायनात से सरबुलंद किया गया, आज सारी चीजें उसके ताबे हैं। इसी तरह तुम भी अपने वक्त का इंतजार करो,
تمہیں بھی فتح ملے گی. اور چوتھے باب میں بھی کہ اسی قسم کا جس طرح کا مزاج مسیح کا تھا دکھ اٹھانے والا, تم بھی ایسا ہی مزاج اختیار کرو اور ہتھیار بند بنو. اور دنیا تمہیں کہتی ہے کہ یہ شہوت پرستی, بری خواہش, مینوشی ہمارا ساتھ نہیں دیتے. دے ڈونٹ گو الانگ دی کراؤڈ, یہ مختلف ہیں. ان کا بھی انصاف ہوگا اور تمہیں برکت ملے گی. سب چیزوں کا خاتمہ جلد ہونے والا ہے. تم دعا کرنے کے لیے تیار رہو, خدمت کرو, خدا کی قوت سے کرو. اور چوتھے باب کی بارہویں آیت میں, اے پیارو جو مصیبت کی آگ تمہاری آزمائش کے لیے تم میں بھڑکی ہے, ڈونٹ وری اباؤٹ اٹ, یہ تو مسیح کے دکھ ہیں. تم ان میں جو جو شریک ہوتے ہو, خدا کا پاک روح, مبارک روح تم پر آتا ہے, تم مسا ہوتے ہو, ڈونٹ وری. اور پھر پانچویں باب میں ہے کہ اگر تم ایلڈرز ہو چرچ میں, اور پھر مسیح کے دکھوں کا گواہ, پھر سفرنگ سرونٹ, اور ظاہر ہونے والے جلال میں بھی شریک. شاید جب پہاڑ پر مسیح کی تصویر شکل بدل گئی, اس کا حوالہ ہے, تو اب وہ خادموں کو جو لوکل چرچز میں کام کرتے ہیں کہ ان کی لیڈرشپ کیسی ہونی چاہیے, ان میں بھی سفرنگ سرونٹ کی اسپرٹ ہونی چاہیے. ان کو لارڈز نہیں ہونا چاہیے, ڈکٹیٹرز نہیں ہونا چاہیے, آنرز نہیں ہونا چاہیے, ان کو مسیح جیسے لیڈر ہونا چاہیے. گلے کی گلا بانی کرو, لاچاری سے نہیں, خدا کی مرضی کے موافق خوشی سے, ناجائز نفع کے لیے نہیں, بلکہ دلی شوق سے. اور جو لوگ تمہارے سپرد ہیں, اس کے لیے جو گریک لفظ ہے سپرد ہیں کے لیے, کلیرون, اس کا مطلب ہے الاٹمنٹ, خزانہ, کلیسیا جس پر خدا نے تجھے پاسٹر مقرر کیا ہے, وہ تیری طرف, خدا کی طرف سے تیرے لیے ٹریجر, خزانہ, اس کی عزت کر, اس کی کیئر کر. ان پر حکومت نہ جتاؤ بلکہ گلے کے لیے کیا بنو, زور سے بولو, yes. اور جب سردار گلابان ظاہر ہوگا, hallelujah. اگر وہ چیف شیپرڈ ہے تو پھر ہم کیا ہوئے, انڈر شیپرڈز. ساڈا بھی ایک چیف یسوع مسیح. جب سردار گلابان ظاہر ہوگا تو تم کو جلال کا ایسا سہرا ملے گا. سہرے کے لیے لفظ کراؤن ہے. جلال کا تمہیں تاج ملے گا جو مرجھانے کا نہیں. کہیے اتھے ہی تاج لینا چاہتے ہیں, بٹ اے کراؤن از کمنگ. اور پھر پانچویں آیت میں ہے, جوانوں سے پترس رسول وہ مخاطب ہے, اور یہاں بھی سفرنگ سرونٹ کی اسپرٹ. کیا جوانوں تم بھی بزرگوں کے تابع رہو, بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کمر بستہ رہو. اور پکچر ہے یوحنا 13 باب, جب یسوع مسیح نے لباس پہنا اور شاگردوں کے پاؤں دھوئے, اس لیے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے. اوہ, یہاں پر بہت سی باتیں ہیں. چھٹی آیت ہے, بس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر سرنڈر کرے. چھتی نل سر بلند نہ ہو, خدا دی بادشاہی چ کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتے. ڈائریکٹ سب کچھ, انسٹنٹ, یہ ہماری اسپرٹ ہے, لیکن خدا کی بادشاہی میں نہیں. We have to go through all thanda and tata in everything. خدا ہمیں سیزن کرتا ہے, ہمیں ٹرین کرتا ہے, ہمیں پختہ کرتا ہے. نہیں تو موسیٰ سے کسی وقت پوچھ لینا, 40 دی سیمینری کرنی پئی ہو. اور پھر لکھا ہے اپنی ساری فکر, hallelujah, اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے, خیال ہے. اب ہمارا ایک پرسنل اینیمی ہے, ہوشیار بیدار رہو. تمہارا مخالف ابلیس, تمہارا مخالف, یور اینیمی ڈیول,
वो शेर बबर की तरह धाड़ता फिरता है, और वो धाड़ता इसलिए है कंफ्यूज करे और खौफ सदा करे। ये दुश्मन की चालें हैं। कभी वो नूरानी फरिश्ते का हम शक्ल आता है उस वक्त डिसीव करने के लिए, और खौफ और कंफ्यूजन, ये तीन बहुत बड़े हथियार इब्लीस के। डिसेप्शन यानी फ्रेब, झूठ, कंफ्यूजन एंड फियर। वो धाड़ता फिरता है किसको फाड़ खाए। एक बात का ख्याल रखो कि तुम्हारे और भी बहुत से भाई हैं दुनिया में जो तुम्हारी तरह दुख उठा रहे हैं, लेकिन याद रखो अ डे इज कमिंग, यीशु मसीह आ रहा है, उसके जहूर के वक्त तुम भी जाहिर किए जाओगे और तुम्हें एक सेरा मिलेगा। इसलिए मेरी दुआ यह है, पत्रस कहता है जिसने तुम्हें बुलाया है अब्दी जलाल के लिए, थोड़ी मुद्दत तक दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कामिल, कायम, मजबूत करेगा। अब्दुल आबाद, हालेलुया, उसी की सल्तनत रहे। आमीन। तुम सबको जो मसीह में हो इत्मीनान हासिल होता रहे। आओ हम शुक्रगुजारी करें। हालेलुया, आओ हम सारे शुक्रगुजारी करें। मैंने शुक्रगुजारी कहा है, आपने तालियां बजाई हैं। आओ हम शुक्रगुजारी करें खुदावंद की कि उसने हमें कितनी बरकतें, कितनी उम्मीद, कैसा कलाम, उसने हमें क्या बना दिया है। शाही कहनों का फिरका, मुकद्दस कौम, खास मलकियत, शेपर्ड्स, बुलावा, जिंदगी, क्या क्या उसने हमें दे दिया है। अगर कोई मुसाफिर गिर गया है आज उठ खड़ा हो, अगर कोई मुसाफिर बेदिल है आज हौसला पाए, अगर कोई मुसाफिर गुनाह में गिर गया है आज तौबा करे, फिर से सफर शुरू करे, फिर से बरकत पाए, फिर से पाक हो जाए। यीशु का लहू तुझे पाक करता है, यीशु का रूह तेरी मदद के लिए है, यीशु की बरकत तुझके अंदर आ जाए। हालेलुया, सारे बियाकवत शुक्रगुजारी शुरू कर दीजिए। हालेलुया, ग्लोरी, रास्ता प्रभा बकाशा बरसोर बकासी। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड। हालेलुया, बुलंद आवाज से शुक्रगुजारी कीजिएगा। हालेलुया, बरा फफा का शिशा फरा फफा लोरा फफा फका शिफा रा फफा फका शिफो रा फफा फका रा फफा फका शिफो Christa bara papa kashi bara papa papa kisa bara papa papa Flora papa kashi bara papa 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 Sari fikar usi par dal do, usko tumhari fikar hai, usko tumhara khyal hai, woh tera pastor hai, woh tera nigehban hai, woh tera paasban hai, वो तेरा सुधार का लबान है। हालेलुया, हालेलुया, ऐ खुदावन तेरा शुक्र हो, तू हमें और ज्यादा अपने आप को पहचानने की तौफीक दे, और तेरे खात्मों पर तेरी बरकत हो, उन्हें मजबूत कर, उन्हें अपने फजल से धो दे, तेरा खून उन पर लगा रहे। ऐ खुदावन यीशु इब्लीस से हर एक की हिफाजत कर, तेरा शुक्र हो। हालेलुया, यीशु मसीह के नाम में आमीन, आमीन। आपकी तवज्जो के लिए शुक्रिया। अगर आपको हमारी ये काविश अच्छी लगी तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। शुक्रिया।